आज तो कमाल ही हो गया। जब जमीन पे 20 बस गिरी तो क्या हुआ, आइए देखते हैं। ये गिर रही 20 बस, मगर इसे देखने से पहले बेटा मुझे देख के इग्नोर मत करना। इस बार परीक्षा में जो भी पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगा, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में अल्लाह लिख दो। इसका तो पापड़ बन गया।